तो गाइस, जिस दिन का हमें बेसब्री से इंतजार था वो दिन आज आ चुका है। जिस चाओ चाओ पपी का हम इतने दिन से वेट कर रहे थे वो हमें रिसीव हो चुका है। तो आज के दिन की शुरुआत होती है सीधे अपने मिनी जू में आकर। आज मैं केशव व यशु को अपना नया चाओ चाओ पपी और उसका नया घर दिखाने लाया हूँ। मिनी जू के पीछे ये जो रूम है इसमें हम नया डॉग हाउस बनाएंगे। फिलहाल दोस्तों ये रहा छोटा सा डॉग हाउस और ये रहा हमारा नया चाओ चाओ। हेलो, कैसे हो आप लोग? छोड़ो मुझे पापा, मुझे नीचे उतारो। अच्छा, तो ये मेरा घर है। हाँ दोस्त, ये तुम्हारा ही घर है, कैसा लगा? ये तो बहुत ही बढ़िया है। चलो आओ दोस्त, तुम्हारे खाने पीने का इंतजाम करते हैं। दोस्तों ये है ड्रूल्स का स्टार्टर फूड। यहाँ जितने भी प्रोडक्ट्स लाए हूँ सारे मैंने लेफ्ट साइड में टैग किए हैं। लोग चेकआउट करना मत भूलना।